स्टार्ट सो नेक्स्ट इज आयरन वेन मीटर. बेसिकली दिस टाइप ऑफ मीटर इज यूज्ड फॉर एसी वोल्टेज एंड एसी करंट्स बट एट लो फ्रीक्वेंसी. व्हाई एट लो फ्रीक्वेंसीज? बिकॉज एज यू नो frequencies they affect because we are going to use electromagnetic, so the wire has impedance and that impedance one part is the reactance. So resistance is fixed irrespective of the frequencies, but the reactance that varies according to the frequency, or in other words, the reactance is basically dependent on the frequency. So therefore, these type of meters, they are for only some fixed range of the frequencies. They can give us a correct value, but if the frequency range is high or even low, then the reading may not be correct. सर, जो पिछले वाले मीटर हमने स्टडी किए उनके अंदर कोई फ्रीक्वेंसी की स्पेसिफिकेशन तो हमने नहीं पढ़ी थी, तो मतलब वो किसी भी फ्रीक्वेंसी पे ऑपरेट कर सकते हैं? जी बिल्कुल, राइट सर. बेसिकली उसके अंदर आप देखिए कि क्योंकि हम वैसे ही रेक्टिफाई कर रहे हैं ना जो हमारे सर्किट्स हैं, ठीक है, तो उस वजह से जो मीटर है उसको तो एक डीसी करंट मिल रहा है. राइट सर, राइट सर. तो उस लिहाज से उसमें इतना जो है वो प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन यहाँ पे चूंकि हम रेक्टिफायर नहीं यूज कर रहे, वी आर जस्ट यूजिंग डायरेक्टली द कॉइल्स. और मैं आपको दिखा दूं कि किस तरीके का ये इस तरह से, ठीक है. सो आउटसाइड बेसिकली वेन हम किसको कह रहे हैं? वेन इज बेसिकली यू सी हेयर वी हैव अ फ्लैट टाइप ऑफ अ मेटल, ठीक है, जो कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में अफेक्ट होगा एंड देन इट वुड गेट सम रिपल्सिव फोर्स फ्रॉम द सेम मैग्नेटिक पोलैरिटी, ठीक है, और उसकी वजह से द पॉइंटर इज गोइंग टू मूव इन सर्टेन डायरेक्शन एंड देन वी हैव कंट्रोल स्प्रिंग आल्सो कनेक्टेड व्हिच बेसिकली प्रोवाइड्स ऑपोजिट टॉर्क टू द मूवमेंट. वन पर्पज इज टू यू नो डिक्रीज द ऑसिलेशन and second purpose is to push pull back the pointer when there is no applied voltage is not there, ठीक है. तो फिर ये जो control spring होगा ये pointer को वापस zero के पास ले आएगा. Similarly in the stationary side we have a coil and similar flat metallic plate which basically forces or produce the repulsive magnetic field which is applied to the moving vane. So their construction is relatively inexpensive, so they are very inexpensive type of meter, but the problem is only the utilization is for very low frequency signals, because otherwise they have to calibrate for the higher frequency. And that calibration has to be done
at every time. Then another type of meter we have is thermocouple, and it's basically based on the Seebeck effect. Seebeck is a German scientist who developed it, and he found that if we connect two different types of metal, we join them and heat them up, then a voltage is generated at the junction. And that voltage is proportional to the junction temperature. So if junction temperature increases, the voltage drop across the other junction also increases. So that is the working of thermocouple effect. And what happens is, whatever is the amount of current we provide, that goes through the resistance A and B, and then we have a resistive element which heats up when current passes through it. And on the other side, we have a thermocouple connected with this resistive element, which gets heated after applying some current, and therefore we get some voltage out of it, and then that voltage is applied to the moving coil meter, and therefore it senses the current because of the closed loop and deflects its pointer. But there is another problem, and that is there is a hot junction as well as we have a cold junction. So the hot side generates the voltage and cold side also generates the voltage. So therefore, a compensation of the hot junction and cold junction is required in this meter, so that we get a accurate value of the current. And whatever heat is produced in the junction, that is proportional to the I2R loss, and therefore the scale which is used in this type of meter, that is a non-linear meter. ठीक है, तो इसमें इसमें जो स्केल होगा वो यूनिफाइड नहीं होगा, यानी कि the values they are placed in non-uniform scale, यानी कि जीरो से वन एम्पेयर के दरमियान, फॉर एग्जाम्पल द डिस्टेंस इज डिफरेंट, फ्रॉम वन टू टू एम्पेयर द डिस्टेंस इज अगेन डिफरेंट, सो द स्केल मे बी स्क्वीज्ड at some point. ठीक है, so that is because of the non-linearity of heat produced, which is basically by the I2R law. Then we have electrostatic voltmeter. So basically this is based on the capacitive effect, and when we apply voltage to the capacitor, there is a due to positive and negative plates, a magnetic field is produced, and that magnetic field attracts the other plate, and if that is moving, then there is a gap, you know, which can be reduced, and we can detect or measure that deflection or attraction. So force is given as the formula,
सर एक सर आप चीज़ रिपीट कर सकते हैं काइंडली सर, वो जो आपने नॉन लिनियरिटी की सर आप बात कर रहे थे कि जब हमारे पास ग्रेटर वैल्यू हो जाए तो वो उसके अंदर अकाउंट नहीं होती, वो अगर आप काइंडली रिपीट करते हैं सर। अभी बेसिकली इसमें जब हम करंट अप्लाई कर रहे हैं तो जो करंट में जो हीट जनरेट हो रही है दैट इज बेसिकली बिकॉज ऑफ आई स्क्वायर आर पावर लॉस, ठीक है। इसके अंदर जो हीट प्रोड्यूस होगी दैट इज बिकॉज ऑफ दैट नॉन लीनियर लॉ, क्वाड्रेटिक या स्क्वायर लॉ जो कि हीट जनरेट कर रहा है, ठीक है। बिकॉज वन साइड वी हैव इलेक्ट्रिक, ऑन द अदर साइड वी हैव थर्मो, दैट इज वाई इट इज कॉल्ड थर्मो इलेक्ट्रिक जंक्शन, जहाँ पे जो हॉट साइड है वो हीट को डिटेक्ट कर रहा है, ठीक है। सर तो इसको फिर मेजर करने के लिए आप यानी कि जो भी टेम्परेचर होगा और उस टेम्परेचर के विद रिस्पेक्ट जो करंट होगा, बिकॉज इट्स रिलेशनशिप इज नॉन लीनियर, देयर फोर द स्केल इज गोइंग टू बी नॉन लीनियर एज वेल, ठीक है। तो नॉन लीनियर स्केल का मतलब ये है कि विद अ स्पेसिफिक रेंज, यानी कि अगर मैं रेंज डिवाइड कर दूँ 1 एम्पेयर के हिसाब से, तो 1 फ्रॉम 0 to 1 एम्पेयर और फ्रॉम 1 to 2 एम्पेयर जो डिस्टेंस है बिटवीन, यानी कि जो गैप है स्केल के ऊपर वो यूनिफॉर्म नहीं होगा, राइट सर, ठीक है। तो अगर आपका इत्तेफाक हुआ तो भी नॉन लीनियर स्केल देखने का, सर हमने लॉगरिथमिक स्केल को देखा हुआ है सर। जी। तो उसके अंदर बेसिकली क्या होता है कि आपका जो डिफरेंट जो गैप्स होते हैं दे आर नॉन यूनिफॉर्म, अगर हम स्केल को यूनिफॉर्म कर दें, यानी कि जो 2 पॉइंट्स के दरमियान जो गैप है अगर हम उसको यूनिफॉर्म कर दें तो जो जो स्केल वैल्यू है वो नॉन, यानी कि वो यूनिफॉर्म नहीं होगी, ठीक है। तो राइट सर, इस तरह से करते हैं दैट इज, और सेम इसका जो स्केल होगा उसके साथ भी यही होगा। राइट सर। सो वी आर टॉकिंग अबाउट नाउ अबाउट दी इलेक्ट्रोस्टैटिक वोल्ट मीटर, और इसमें वी हैव अट्रैक्टेड डिस्क इलेक्ट्रोमीटर, और पहले मैं आपको दिखा दूं कि ये बिल्कुल किस तरीके से है। सो दिस इज हाउ इट इज, वी हैव बेसिकली 2 हाफ और सेमी सर्कल, ठीक है। तो इन दोनों सेमी सर्कल्स के दरमियान में जो गैप है दैट इज फिक्स्ड, वन प्लेट इज फिक्स्ड, अदर प्लेट इज मूविंग एंड दे हैव सम वेरी स्मॉल गैप बिटवीन दीज 2 प्लेट्स, सो दे आर नेवर गोइंग टू बी इलेक्ट्रिकली कनेक्टेड। सो रादर देयर कनेक्शन और अट्रैक्शन इज बेस्ड ऑन दी मैग्नेटिक फील्ड। तो जब हम वोल्टेज अप्लाई करते हैं एंड दैट इज थ्रू कॉइल कनेक्टेड टू दी वन मूविंग प्लेट एंड दी अदर एंड इज कनेक्टेड टू द फिक्स प्लेट, तो कैपेसिटिव इफेक्ट की वजह से जो इसके दरमियान मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी वो जितना ज़्यादा वोल्टेज अप्लाई करेंगे उतनी ज़्यादा अट्रैक्शन फोर्स प्रोड्यूस करेगी और जो मूविंग प्लेट है वो उसके साथ अलाइन होने की कोशिश करें, ठीक है। एंड द अदर साइड वी हैव अ स्केल जो कि पॉइंटर के साथ कनेक्टेड है मूविंग प्लेट के साथ, तो मूविंग प्लेट जब मूव करेगी तो वो जितना वोल्टेज होगा तो उसके ऊपर वो पॉइंट करेगी। देन वी हैव इलेक्ट्रो डायनामोमीटर, इट्स वर्क्स वेरी सिमिलर टू द मूविंग कॉयल मीटर, एंड द डिफरेंस इन दिस केस इज दैट वी आर नॉट यूजिंग परमानेंट मैग्नेट,
we have basically electromagnets in both cases, in case of a coil which is moving, and in case of a stationary magnetic field electromagnet, which also have the coils. ठीक है, तो यू आप कह लें कि इट्स लाइक अ मोटर जिसके स्टेटर और रोटर में दोनों में कॉइल्स हैं. सो व्हेन वी आर अप्लाइंग वोल्टेज टू बोथ कॉइल्स, देन द मूविंग पार्ट मूव्स एंड डिस्प्लेज द वैल्यू ऑन द स्केल. ठीक है, जो भी डिफ्लेक्शन होगी वो स्केल पे जो जो मेजर्ड वैल्यू है उसकी उसकी वैल्यू देगा. ठीक है, सो दिस काइंड ऑफ मीटर कैन बी यूज फॉर एसी एंड डीसी एज वेल. व्हाई? बिकॉज व्हेन वी अप्लाई एसी सिग्नल, इन दैट केस द पॉजिटिव एंड नेगेटिव साइकिल दे बिकॉज दे the change in both in the field coil and in the moving coil as well. So therefore the direction of magnetic field is always in the same direction. Yani ke jo bhi change hoga wo dono ke andar same hoga. So that is why resultantly we have the moment or direction of pointer moving is in the same direction. Okay, so that is why we can use this type of meter for AC and DC both. And how to pull back the moving coil? For this, we need to we have a spring coil spring connected at the one end of the moving coil. और जिस वक्त हम सिग्नल को रिमूव करेंगे या जो जो सडन चेंज भी होगा उसको डैम्प करने के लिए भी यूज होगा, और जब हम सिग्नल रिमूव करेंगे मेजरिंग पैरामीटर मेजरिंग वोल्टेज, तो स्प्रिंग जो है पॉइंटर को अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे पुल बैक कर लेगा. इफ यू रिमेंबर in electrical machines you may have found a very similar electrodynamometer. aapki lab jo thi wo dl mode mein thi ya dl mode mein sir? theek hai, to wahan pe sir ne koi demonstration di thi koi torque measurement ke liye? ji sir bahut sari, पर हमें डीएल में थे सर, तो उस तरह आपको पता है. तो बेसिकली इलेक्ट्रोडायनामोमीटर जो है वो हमारे पास फिजिकली भी अवेलेबल है, एंड दैट इज यूज फॉर मेजरिंग द टॉर्क ऑफ द यानी कि जो लोड अप्लाई करेंगे मोटर के ऊपर, तो उस मोटर का लोड टॉर्क वो आप मेजर कर सकते हैं यूजिंग दिस इलेक्ट्रोडायनामोमीटर. सो द प्रिंसिपल इज बेसिकली सेम कि आप जो स्टेटर है और जो मूविंग है कॉइल, उसको आप रोटर कह लें, बोथ दे आर दे डेवलप मैग्नेटिक फील्ड और आपस में टॉर्क जनरेट करते हैं. ठीक है, तो वो जो मूवमेंट है उसको फिर हम मेजर कर सकते हैं टू डिटेक्ट द वैल्यू ऑफ टॉर्क. लेकिन यहाँ पे जो हम अप्लाइड सिग्नल दे रहे हैं वोल्टेज, हाउ स्ट्रॉन्ग इज दैट, तो उसके अकॉर्डिंगली यहाँ पे डिफ्लेक्शन होगी. सर ये एसी और डीसी को किस तरह मेजर करते हैं सर? जी, एसी और डीसी इसलिए कि जो इसकी कॉइल है वो इस तरह से वाउंड होती है कि जब एसी का पॉजिटिव से सिग्नल आएगा तो वो दोनों में फील्ड कॉइल में और मूविंग कॉइल में
दोनों में मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करेगा विच हैज द सेम डायरेक्शन. सिमिलरली जब इन्वर्ट होगा यानी कि नेगेटिव साइकिल आएगा तो वो नेगेटिव साइकिल भी दोनों में आएगा. राइट सर, राइट सर. ठीक है, तो उसकी वजह से द मैग्नेटिक फील्ड रिजल्टेंट जो मैग्नेटिक फील्ड है दैट वुड ऑलवेज पॉइंट इन वन डायरेक्शन. राइट सर. सो ऑल्दो क्योंकि हम मैग्नेटिक फील्ड की बात कर रहे हैं सो देयर आर दी एडी करंट्स जो हैं वो लाजमी उसके अंदर आएंगे और फिर उसमें क्या होगा कि जो जो कोर यूज होगी दैट इज नॉन मैग्नेटिक कोर. ठीक है, सो दैट वी कैन मिनिमाइज द एडी करंट अफेक्ट. सेकेंड इज दी डैम्पिंग के जब हम कोई भी जर्क आती है या किसी भी एक्सीडेंशल चेंज के लिए जो पॉइंटर होगा उसको किस तरीके से डैम्प करना है उसकी मूवमेंट को यानी कि उसमें ऑसिलेशन ना आए. ठीक है, तो ऑसिलेशन के लिए आई डोंट नो कि यहाँ ओके ऑसिलेशन के लिए फिर क्या होता है कि वी कैन यूज अ एयर डैम्पिंग सिस्टम और वो इस तरह से हो सकता है कि लेट से वी हैव समथिंग कनेक्टेड ओवर हियर and here we have a closed environment. ठीक है, और ये shaft ये इसके moving coil के साथ ही something which is connected और जितनी जितना span इसका हो सकता है we have a closed environment. ठीक है, और in this closed environment we have a very small hole inside. तो जब ये मूव करेगा तो बिकॉज ऑफ द क्लोज एनवायरनमेंट ये एयर को पुश करेगा टू गेट आउट ऑफ दिस होल. ठीक है, और चूंकि होल बहुत छोटा है तो जब ये आप एयर को पुश करेंगे तो वो एक एयर रेजिस्टेंस आ जाएगी जिसकी वजह से जो ऑसिलेशन हैं they can get damped into it. ठीक है, so the electrodynamometer uses a form of air damping that consists of a lightweight vane pointed in a enclosed chamber. तो ये जो chamber है उसके अंदर सिर्फ एक minor hole होगा which will have a you know कि जिस वक्त हम इसको use नहीं कर रहे हैं तो होल की वजह से उसमें एयर तो जा सकती है लेकिन जिस वक्त इलेक्ट्रोडायनोमीटर मूव करेगा तो ये उस एयर को एग्जिट कराने की कोशिश करेगा विच विल यू नो ग्रेटली रिड्यूस द ओवरशूट और ऑसिलेशन एंड इट विल डैम्प द सिस्टम. ठीक है, इसकी मेरे पास पिक्चर भी है, मैं आपको नेक्स्ट टाइम वो दिखा भी दूंगा. ओके, सो यहाँ पे भी जो स्केल है दैट इज ऑल्सो नॉन लीनियर एंड द रीजन इज के जो मूविंग कॉयल है और
जो स्टेशनरी कॉइल है, फील्ड कॉइल, बिकॉज बोथ कॉइल्स दे आर कनेक्टेड इन सीरीज, ठीक है. तो इसमें जो करंट पास होगा दैट इज फिक्स इन बोथ मूविंग कॉइल एंड अ फील्ड वाइंडिंग. तो जैसे आपने डिस्कस किया होगा सीरीज मोटर, सो सीरीज मोटर में जो मैग्नेटिक फ्लक्स है दैट इज बेसिकली, और जो टॉर्क है दैट इज प्रोपोर्शनल टू द स्क्वायर ऑफ द करंट, ठीक है. इफ यू रिमेंबर द सीरीज मोटर, in series motor we have the winding and the armature, both in series, ठीक है. तो ये है आर एस along with the आर ए एंड बैक ईएमएफ, all are in series. So therefore the torque developed in series motor is directly proportional to the square of the armature current or series current, because both wires they are connected in series, field winding bhi aur jo moving coil, theek hai. So therefore because of this squared or quadratic relation between the current and torque, the scale is also non-linear, ठीक है. और ये भी crowded है at low side and then high end पे ये spread out हो रहा है. Okay, so then we need to use the electrodynamometer for current and voltage measurement. So ye fir hum jo hai wo next class mein start karenge, and that basically is the basis of wattmeter. Theek hai, to ye fir hum next class mein is isko discuss karenge. Any questions so far? ठीक है सर. नो सर. चलो ठीक है. सो यहाँ पे हम स्टॉप करते हैं.